से जगह आसी सारा लक्ष्मीपुर छक बोली गोटे जगह अच्छी से लेफ्ट साइड गोटे रास्ता अच्छी जोटा कि लिखाई से अरे कहना क्या चाहते हो से लिखाई कि देवझरण बोली है से जगह को आपण मैंने आसिकी जापारे एटा भी बढ़िया जगह अच्छी मुझे देखी यहाँ सामने देखते रास्ता देखिए आपने जापर जेहेतु वर्षा है मोर जावाई बर्तमान भल लगुनि रास्ता पर देखिपार जली पड़ी ये रास्ता गोटे बाईपास रास्ता यहाँ गोटे अच्छी ये रास्तार आम जा बहुत ही बढ़िया जगहटा जीवनी तो यहाँ से देवझरण जोड़ा कि देखिपे एति बड़ एरिया अच्छी बहुत बढ़िया देवझरण यही व्यूटा तो एक नंबर है साइड बहुत पथर पथर अच्छी आपने चाहिए से जगह पिकनिक करेंगे भाई आमर ये शुई अच्छी मन मन तो शाहरुख खान आउ ये हूँ संदीप भाई ये पानी गोटा के पाखापाखि 40 किलोमीटर ना 35 जानते देवगढ़ को कहा जाए वाटरफॉल सिटी बोली देवगढ़ ठीक 30 ରୁ 32 किलोमीटर आप आसला पाइबे देवझरण बहुत बढ़िया वाटरफॉल अच्छी ये आउ ये पिकनिक भी बहुत सारा लोक आसती आपण मैंने आसपारे बुली पारे एंजॉय करके आपण माने वीडियो रुहतु या आम जा कौटी गोहिरा डैम जोड़ी यही पानी से जगह स्टोर होगी जगह एग्रीकल्चर जाऊँगी जदि आप से रिलेटेड किसी वीडियो बड़ वीडियो देखा चाहते ता भी प्ले लिस्ट अच्छी से आपने डिस्क्रिप्शन लिंक रे में भी पाई पारती A few moments later आम जो फास्ट आसी एतकी जोरे पानी आसुनला है आउ से जो ऊपर देखी पारे यही जगह भी पानी आसुनला एवं पानी आसला जगह जेहेतु रिसेंटली वर्षाटा होती देखी पारे केमती वर्षा पानी बर्तमान ये जगह आमर सेकेंड डेस्टिनेशन है कंप्लीट या पर आम जो गोहिरा डैम जोड़ा को मात्र ये 4 ରୁ 5 किलोमीटर बाट हम देख आम आसला बेलू केमती पानी पड़ूला इना केमती पानी पड़ू जेहेतु वर्षा हो पूरा ओभरफ्लो हो पानी पड़ू से जगह